क्या आप भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो खुशखबरी एक आपके लिए है। रेलवे विभाग में नई भर्ती निकाला है जो 22,000 से ऊपर पोस्ट के लिए है। ये कब कब और कौन कौन भर सकता है? अगर आप 12वीं पास हैं तो आप ये वैकेंसी भर सकते हैं। इसमें 21 जनवरी से लेकर 20 फरवरी तक का ये डेट दिया हुआ है। 22,000 नौकरियां हैं, तो आप तैयारी कैसे करें और ये वैकेंसी आप 21 तारीख के बाद भर सकते हैं। अगर आपको फुल डिटेल चाहिए तो कमेंट में फुल लिखिए, तो मैं इसका फुल वीडियो आपको बना के मैं स्पेशल करा भेज दूंगा, और कैसे अप्लाई करना है ये भी मैं एक वीडियो आपको बना दूंगा। वीडियो को शेयर करो उन दोस्तों को जो सरकारी नौकरी कर रहा है, और जो नहीं भी कर रहा है अपने रिलेटिव में कर रहा है उसको भी ये वीडियो तक जरूर पहुंचाना। ये जिम्मेदारी आपकी है, ताकि उसको पता चले और टाइम पे वो अपना वैकेंसी को भर सके।